फ्रोनस 1.4 केवीए इन्वर्टर अगर आपके घर पे लगा हुआ है और आप लोग परेशान हैं कि जी उसके फ़ैन से शोर बहुत ज़्यादा आता है, उसकी नॉइज़ बहुत ज़्यादा है, उसको कैसे फिक्स आउट करना है, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। आप सबसे पहले अगर आप इस इन्वर्टर को देखें तो ये इन्वर्टर को लगवाए हुए तकरीबन मुझे 8 महीने हो चुके हुए हैं और इस 8 महीनों के अंदर अंदर इस इन्वर्टर के अंदर काफ़ी ज़्यादा मसले आ चुके हैं। ठीक है, अब सबसे पहला मसला है जी इसके भी फ़ैन्स बहुत ज़्यादा शोर करते हैं। ठीक है, अब इन फैंस का शोर का जो रिलेटेड है वो सिर्फ और सिर्फ फ़ैन से होता है। ठीक है, अब इसके अंदर बेसिकली अगर आपके फ़ैन्स के पर टूट चुके हैं, जैसे कि मेरा यहाँ पर एक पर है फ़ैन का जो कि कट चुका है, टूट चुका हुआ है बाय द टाइम चल के। ठीक है, सो अगर ये टूट चुका हुआ है, कट चुका हुआ है, तो आपके जो फैंस की नॉइज़ है वो ज़्यादा होने वाली है और आपका जो इन्वर्टर है वो वाइब्रेट भी करेगा। ठीक है, और अगर आपके इन्वर्टर के अंदर वाइब्रेशन है तो इसका मतलब कि आपका फ़ैन का जो पर है वो कोई 1 या 2 पर टूट चुके हुए हैं। ठीक है, सो आप इसको सिंपली वारंटी के अंदर ही जाकर कंपनी से क्लेम करवा सकते हैं, आपकी फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर ये फ़ैन रिप्लेस हो जाएंगे। ठीक है, अदरवाइज़ अगर आपका नॉइज़ बहुत ज़्यादा है तो इसका मतलब कि फ़ैन जो है ना चल के बाय द टाइम इसकी जो बैरिंग्स हैं वो वीक हो चुके हैं, इसी वजह से आपके जो फ़ैन्स हैं वो नॉइज़ कर रहे हैं। अब यहाँ पर एक ऊपर फ़ैन है और एक यहाँ पर नीचे वाली साइड के ऊपर फ़ैन है। ठीक है, तो 2 फैंस हैं और इन्हीं का नॉइज़ आपको मोस्टली देखने को मिलता है और मोस्टली जो अपर फ़ैन है यही ज़्यादा शोर करता है और इसी के पर यहाँ पर टूटते हैं। ठीक है, सो आप यहाँ पर जाकर सिंपली कंपनी से इसका फ़ैन रिप्लेस करवा सकते हैं और आपका जो इशू है ये ठीक हो जाएगा। और अगर आपके पर टूट चुके हैं तो भी आप इसको रिप्लेस करवा सकते हैं ताकि आपका जो इन्वर्टर है वो विदाउट किसी प्रॉब्लम चलता रहे। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो को लाइक करें, नीचे कमेंट करते हैं। अगर आपको कोई और क्वेश्चन हो, चैनल पे पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन दबा दें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।